हाय गाइस, प्लीज़ मुझे बताना अगर किसी के पास कोई ऐसा घरेलू उपाय हो कि इसका जुकाम ही नहीं जा रहा है। ऑलमोस्ट लाइक इसका दिवाली से शुरू हुआ था, फिर इसका खत्म कर दिया आपने? जुकाम इसका फिर हफ्ते भर रहा, फिर 2 दिन के लिए ठीक हो गया, फिर शुरू हो गया, फिर 1 दिन के लिए मुश्किल से बस इसका ठीक रहता है जुकाम, फिर इसको जुकाम लग जाता है। प्लीज़ मुझे बताना अगर किसी के पास में ऐसा घरेलू उपाय हो कि इसका जुकाम ठीक हो सके। इसका जुकाम ही ठीक नहीं हो रहा है। इसका जुकाम तो मुझे बड़ा परेशान कर रखा है। पूरा गंदा कर दिए हो। हाँ